इफ यू लुक एट दिस वर्ड, इसकी प्रोनाउंसिएशन आपके अकॉर्डिंगली ट्रूथ होनी चाहिए, बट लेट मी टेल यू वन थिंग, ये प्रोनाउंसिएशन इनकरेक्ट है, क्योंकि अगर हम नेटिव स्पीकर्स को सुने तो वो इसे ट्रूथ नहीं कहेंगे। जहां भी टी और आर एक साथ आ जाए वो इसे ट्रॉ की साउंड देते हैं। लेट अस लुक एट सम एग्जाम्पल्स। सबसे पहले तो यही, इट इज नॉट ट्रूथ, इट्स ट्रूथ। ट्रूथ। दिस वन, ट्री, ट्री। कंट्री, country. Trust, trust. Try, try. And this one is true.